द स्मेल ऑफ ब्रेड एंड द साउंड ऑफ मनी। हम ये चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं आज। चलिए शुरुआत करते हैं। देयर वॉज वंस अ स्टिंगी बेकर बट ही बेक्ड डिलीशियस ब्रेड। एक बार की बात है, एक बहुत ही ज़्यादा स्टिंगी मतलब कंजूस, एक बहुत ही ज़्यादा कंजूस बेकर था। बेकर जो ब्रेड बनाता है। बट ही बेक्ड डिलीशियस ब्रेड, लेकिन वो पकाया करता था बड़ा ही स्वादिष्ट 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 रोटियां पकाया करता था। देयर वॉज अ पुअर मैन, एक गरीब आदमी था। ही विश्ड टू enjoy स्वीट स्मेलिंग ब्रेड। उसने सोचा कि वह इस खुशबू को आनंद से उठाएगा। बट ही डिड नॉट हैव एनी मनी, लेकिन उसके पास कोई पैसे नहीं थे। सो ही वुड स्टैंड आउटसाइड द बेकरी एवरी डे। इसलिए वो क्या करता था, बेकरी के बाहर यानी जहाँ ब्रेड बनता था उस दुकान के बाहर रोज़ खड़ा हो जाता, इंजॉइंग द नाइस स्मेल ऑफ बेक्ड ब्रेड। और वहाँ पर जो पाँव रोटी बनती थी, ब्रेड बनता था, उसका खुशबू लिया करता था। द बेकर वॉज वेरी एंग्री। जो ब्रेड बनाया करता था वो बहुत ज़्यादा क्रोधित हो जाता क्रोधित हो जाता क्रोधित हो जाता विद द पुअर मैन, उस गरीब इंसान पे। ही फेल डैट, उसे यह लगता था, एनी वन, कोई भी, हु स्मेल हिज डिलीशियस प्रोडक्ट, जो उसकी स्वादिष्ट वस्तुओं का गंध लेता है, शुड पे फॉर द स्मेल, उसे गंध के लिए भी चुकाना पड़ेगा, खर्च देना पड़ेगा। गंध का भी खर्च चुकाना पड़ेगा। सो ही टुक द पुअर मैन टू कोर्ट, इसीलिए उस गरीब आदमी को कहाँ ले जाता है, कोर्ट में ले जाता है। ठीक है, कोर्ट बोले तो न्यायालय ले जाता है, न्यायालय न्यायालय ले जाता है। द जज हर्ड द बेकर्स कंप्लेंट पेशेंटली, जो जज था यानी कि जो न्यायाधीश था, वह क्या कर रहा था, ब्रेड बनाने वाले की शिकायतों को बहुत ही प्यार से सुन रहा था। कंप्लेंट का मतलब शिकायत, तो शिकायत को बड़े ही धैर्य से सुन रहा था, बड़े धैर्य से सुन रहा था। देन ही आस्क्ड द पुअर मैन, तब उसने गरीब आदमी से पूछा, डू यू हैव एनी मनी, क्या तुम्हारे पास कोई पैसा है। यहाँ देखिए, हम एनी का इस्तेमाल कोई के लिए कर रहे हैं। अब हम जब भी अंग्रेजी की बात करते हैं तो हम बात करते हैं एनी, सम और लिटिल की। जहाँ एनी हम न होने की तरफ दर्शाते हैं कि कोई चीज़ है ही नहीं, ठीक है, न के बराबर है, वहाँ पर हम एनी का प्रयोग करते हैं। यदि यहीं पर सम का प्रयोग होता, सम का प्रयोग अलग तरीके से किया जा रहा था। ठीक है। द पुअर मैन सर्च्ड हिज पॉकेट, उस गरीब व्यक्ति ने अपनी जेबों को टटोला। सर्च मतलब क्या होता है, टटोलना, टोला, अपनी जेब को टटोला। एंड प्रोड्यूस 2 स्मॉल कॉइन्स, और वहाँ से 2 रुपए निकाले। दिस इज़ ऑल द मनी आई हैव, यही वह पैसे हैं जो मेरे पास हैं। ही सेड टू द जज, उसने न्यायाधीश से कहा। द जज टुक द मनी फ्रॉम द पुअर मैन,
जज ने यानी न्यायाधीश ने उस गरीब आदमी से वो पैसे ले लिए। द बेकर वॉज डिलाइटेड। बेकर क्या हुआ, बहुत ज़्यादा प्रसन्न हुआ। डिलाइटेड मतलब क्या होता है बच्चों, प्रसन्न, बहुत ज़्यादा प्रसन्न हुआ। He smiled and eagerly held out his hand. वह मुस्कुराया, ठीक है, वह मुस्काया और ईगरली यानी बहुत ही अधीरता से, अधीर हो कर, बड़ा ही अधीर होकर, हेल्ड आउट हिज हैंड टू टेक मनी फ्रॉम द जज। वह अपना हाथ बाहर निकाल लेता है बड़ी अधीरता से कि न्यायाधीश से पैसा लेगा। बट द जज डिड नॉट गिव मनी टू द बेकर। लेकिन जज ने उस बेकर को, न्यायाधीश ने उस बेकर को कोई भी पैसा नहीं दिया। ही ऑनली जिगल्ड। अब यहाँ जिगल्ड का मतलब क्या होता है बच्चों, जिगल्ड का मतलब होता है खनाना, ठीक है, बजाना। आप तो सुना होगा कि हम हाथ में लेके सिक्कों को यूं बजाते हैं, उसी की बात चल रही है। टुगेदर, टुगेदर मतलब एक साथ, तो एक साथ बजाया। दो सिक्के थे तो खन खन की आवाज़ आई ही होगी। ही देन रिटर्न देम टू द पुअर मैन। फिर उसने उसे उस गरीब आदमी को वापस लौटा दिया। सेइंग पनिशमेंट शुड फिट द क्राइम। ठीक है, पनिशमेंट कैसा होना चाहिए, क्राइम के अनुसार होना चाहिए। दंड उसकी सज़ा के हिसाब से होना चाहिए। दंड था कि तुमने खुशबू लिया, तो सज़ा क्या मिलेगी, तुम्हें सिक्कों की खनखनाहट सुनानी पड़ेगी। द प्राइस फॉर द स्मेल शुड ऑफ द ब्रेड शुड बी द साउंड ऑफ द मनी। जो कीमत, प्राइस मतलब क्या होता है, कीमत, जो कीमत है खुशबू की, उस पाव रोटी की, उसका कीमत होना चाहिए केवल सिक्कों की खनखनाहट। तो इस तरीके से हमने देखा कि कैसे न्यायाधीश ने अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करके वह चतुर ब्रेड वाले को इस गरीब आदमी से पैसे लूटने से बचा दिया। चलिए इस पाठ के प्रश्नोत्तर की तरफ बढ़ते हैं। अब बोल रहा है लेट थिंक एंड टेल, सोचिए और बताइए। आंसर दिस क्वेश्चन ओरली। ओरली मतलब होता है कि मौखिक रूप से, आपको इसका उत्तर मौखिक रूप से देना है, ठीक है। तो वाट डिड द पुअर मैन इंजॉय एवरी डे, वह गरीब आदमी रोज किस चीज़ का आनंद लेता था, स्मेल ऑफ ब्रेड, वह ब्रेड की खुशबू का आनंद लेता था। वाट डिड द जज आस्क फॉर द पुअर मैन टू डू, प्रोड्यूस मनी, ठीक है, उसे पैसे दिखाने को कहा। हाउ मच मनी डिड द पुअर मैन हैव, कितना था उस गरीब आदमी के पास, जल्दी बताइए तो आप में से कोई। 2 स्मॉल कॉइन्स, हो सकता है 5 पैसे हो, 10 पैसे हो। व्हाट डिड द जज डू विद द कॉइन, उस जज ने उस सिक्कों के साथ क्या किया, ही जिंगल्ड देम, ठीक है, वो उनको खनखनाया। चलिए अब अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं कि राइट ट्रू और फॉल्स इन द ब्रैकेट्स अगेंस्ट ईच ऑफ द फॉलोइंग सेंटेंस। अब सभी सेंटेंस को ध्यान से पढ़िएगा और फिर आपको बताना है कि क्या सत्य है या असत्य है। द बेकर वॉज अ जेनरस मैन, क्या जो ब्रेड वाला था वो बहुत ज़्यादा दयालु व्यक्ति था, तो नहीं, वह दयालु तो नहीं था, वह तो कंजूस था। तो यहाँ हमें लिखना है FALSE, फॉल्स।
द बेकर वॉज एंग्री विद द पुअर मैन। जो बेकर बहुत गुस्से में था क्योंकि वो बिना पैसे दिए वहाँ रोज आता और आनंद लेता था। द पुअर मैन हैड 6 कॉइन। देखिए अभी हमने देखा था कि उसके पास 2 छोटे सिक्के थे और यहाँ 6 का मतलब 6 होता है, तब तो ये बात असत्य है। चलिए यहाँ पे हम फॉल्स लिख देते हैं। द जज गेव द मनी टू द बेकर। फॉल्स। अभी हमने पढ़ा कि जज ने केवल सिक्के खनकाए थे, दिए नहीं। क्या जज ने वापस कर दिए पैसे? तो यस ट्रू, उसने पैसे वापस कर दिए। थैंक यू।